हो गई, ये बात पक्की है जी। 1 चम्मच शहद जी। उसके अंदर आधा चम्मच सेंधा नमक, आधा चम्मच बोला है मैंने, कम ना डालना, वो पूरा नमकीन हो जाएगा। उसको ऐसे गले में रख के उंगली रख के ऐसे ऐसे चूस चूस के लेके जाओ कि हम गले की मालिश कर रहे हैं, ठीक है। वो ऐसे ही लेना है। उसके ऊपर गरम गरम या तो चाय पी लो या पानी पी लो। अगर चाय पीनी है उसमें से दूध हटा दो, मीठा हटा दो, प्लेन चाय की पत्ती को बॉईल करके पीना है। ब्लैक टी। ब्लैक टी, वो भी ओनली ब्लैक टी। अच्छा। नो मीठा, नो शुगर, कुछ नहीं। तो उसके साथ अगर लोगे आप कहोगे यार मुझे लग रहा था ये 4-5 दिन लगेंगे, एंटीबायोटिक खाने पड़ेंगे। कहते हैं कि 3 दिन तो लेता ही है। छुट्टी अगले दिन। तभी देखना बड़े बड़े सिंगर पंजाब में आते हैं।